वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। यहाँ पर मेरी सिस्टर ने मंगाई रिंग लाइट के आ गई, वो तो इतराने लग गई कि अब अनबॉक्सिंग नहीं करूँगी, यूट्यूब पर छोड़ूंगी ताकि सब तुम्हारी तारीफ़ करें। फिर तो भाई वो इतरा गई और उसने भी यहाँ उसकी पूरी वीडियो बनाई। ये देखे भाई मैकेनिक बनी हुई है भाई कि हमने हेल्प ली। भाई ने हमें समझाया कि यहाँ से ऑन होगी, यहाँ से ऑफ होगी, यहाँ से फुल होगी और यहाँ से डिम लाइट होगी। मैंने भी भाई यूट्यूब की शॉर्ट बनाने के लिए उसकी वीडियो बना दी। फिर सिस्टर ने यहाँ पर भाई मेरी सिस्टर तो इतनी जल्दी थी ना कि बस उसने झट से प्लग लगाया और जैसे ही स्विच की ऑन किया वैसे ही पता चला कि ये तो ऑन ही नहीं हो रही। फिर जब भाई ने खोल के चेक किया तो पता चला इसका एक वायर निकल गया है। भाई ने थोड़ी सी मेहनत की, भाई ने पूरी मेहनत लगा दी सिस्टर की खुशी के लिए, इसे बिल्कुल ठीक कर दिया। इलेक्ट्रॉनिक का आइटम दोबारा चेंज और रिटर्न नहीं होता। ये देखें बिल्कुल ठीक कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी दुआओं से